ये कभी ना दिखने वाला एसी है, इसका नाम वीडियोकॉन का है, जो अब दिखता ही नहीं है, लापता हो चुका है ये मार्केट से। तो इसमें जो प्रॉब्लम आ रही है दोस्तों, गैस की दिक्कत है, इसके अंदर कूलिंग बिल्कुल भी नहीं कर रही है। हमने चेक कर लिया, इसे चमकता हुआ दिख रहा है, ऐसा लग रहा है कभी कभी यूज़ होता है ये। पर अब जो प्रोसेस यही है कि पहले इंडोर उतार लो, फिर आउटडोर को देखेंगे। इंडोर को उतार के हमने जब चेक करा तो भाई साहब बिल्कुल भी नहीं मिला, बिल्कुल ही डिप करके चेक कर लिया, ना बीच में ना साइडों में, कहीं लीकेज नहीं था। उसके बाद जो प्रोसेस स्टार्ट होता है वो आउटडोर पे, आउटडोर को चेक करना शुरू करा तो आउटडोर में भी लीकेज नहीं मिली, पूरी खोल रखी थी इसे, हर जगह से देख लिया, वॉल वगैरह सब, कैपलरी वगैरह सब। ऐसे तो एसी को देखकर ही पता चल गया ये फुल्ली रिपेयर है, ऊपर से नीचे तक पूरा कंडेंसर का यू बैंड रिपेयर है, सब कुछ रिपेयर है, वॉल वगैरह सब चेंज है, बस साइड के यू बैंड जो रहते हैं बस वही बचा हुआ है। मतलब कुछ ज़्यादा ही मेहनत करी गई है इस आउटडोर यूनिट में। उसके बाद क्या, जब लीकेज नहीं मिली तो प्रेशर होल्ड कर दिया एक दिन के लिए। अब देखते हैं कि इसके अंदर लीकेज निकलती है नहीं निकलती है, तो जाहिर सी बात है फ्लेयर